Today our aim is to observe the evolution of hydrogen gas. कि हम जानते हैं कि हाइड्रोजन गैस के कांटेक्ट में अगर बर्निंग मैच स्टिक को ले जाएंगे तो वहाँ पे पॉप साउंड प्रोड्यूस होता है। इसके लिए मैंने लिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और उसमें डाला जिंक ग्रेनुअल्स, जिसके कारण हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रहा है। और उसके पास जैसे ही बर्निंग मैच स्टिक या कैंडल को ले जा रहे हैं तो पॉप साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। इससे ये प्रूफ हुआ कि हाइड्रोजन गैस बर्निंग मैच स्टिक पे पॉप साउंड प्रोड्यूस करता है।